आज हमारे पास में मिनी एम्पलीफायर है। इसके अंदर क्या है कि सप्लाई नहीं आ रही थी, तो सप्लाई का इशू मैंने सॉल्व किया। प्लस ये ज़्यादा टाइम पड़ा रहने के कारण से बैटरी का चार्जेबल ख़त्म हो गया था। इसको पुनः चार्ज करके इसको कंप्लीट किया। अंदर का ये एम्पलीफायर का भाग है, देखिए छोटा सा किट है और इसकी आवाज़ बुलंदी बहुत ही तगड़ी है। साथ में ये इसका 12 वोल्ट का बैटरी इनपुट है। आप अपने घर पे इसको शानदार बजा सकते हैं। ये देखो पूरा ये सिस्टम लगा हुआ है, ये यहाँ पे बास ट्रबल माइक ये सब इनपुट पूरी सुविधा है इसके अंदर। यूएसबी आप जैसा आपको चाहिए वैसा ये पूरा सेटअप है। वास्तव में शानदार, ये अच्छी चीज़ है।